अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू ए न्यू वीडियो। व्यूअर्स, आज मैं आपको गोट मंडी में लाया हूँ ताकि आपको गोट की डिफरेंट वैराइटीज़ दिखा सकूँ। चलें चलते हैं। जनाब, पहाड़ी बकरी और इसका साथ बच्चा ठहरा हुआ है। क्या करना तस्वीर बना रहे वाले ने ख्याल कर लगा रहे दे रहा